अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ब्लश एंड फिट। सर्दी ज़ुकाम और उसके साथ साथ या उसके बाद में होने वाली खांसी हमें कितना परेशान करती है, इससे हम सभी वाकिफ़ हैं। और कभी कभी ऐसा होता है कि हमारी गले में बहुत ज़्यादा दुखन होने लगती है, ख़राश होने लगती है, उसके साथ साथ हमें फ़ीवर भी आ जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी इफ़ेक्टिव होम रेमेडी जो आपकी गले की दुखन, उसकी खांसी, कफ़ को बिल्कुल दूर कर देगा। साथ ही नज़ले ज़ुकाम की वजह से हमारी बॉडी में जो पेन होने लगता है, वीकनेस सी होने लगती है, बदन टूटा सा लगने लगता है, उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा आराम पहुंचाएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखें। कभी कभी ऐसा होता है कि हम वीडियो देखते हैं फिर सोचते हैं ठीक है अब समझ में आ गया, मगर फिर हम उसके लेने का सही तरीका और उसके बनाने का जो सही तरीका है वो नहीं देख पाते, जिसकी वजह से फिर हम उसका पूरा फ़ायदा नहीं उठा सकते। अगर आप मुझे आज फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल ब्लश एंड फिट को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही जो पास में बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें और आप करें ब्लश रहे फिट। आइए देखते हैं इस रेमेडी को हमें कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने 2 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, जिसको मैंने छील के अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम एक ग्रेटर लेंगे और उसकी हेल्प से इस अदरक के पीस को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। अदरक सर्दी ज़ुकाम, गले में ख़राश, खिचखिचाहट, उसका दुखना, उसको दूर करने में एक बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है। और ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। ये बार बार हमारे गले में जो खिचखिचाहट हो रही होती है, बार बार खांसी उठ रही होती है, उसको रोकने में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। साथ ही इसमें ऐसे एरोमेटिक कंपाउंड्स पाए जाते हैं जैसे जिंजरोल, शागोल। ये आपकी कफ़ को आपकी बॉडी से निकालता है। ये देखिए इस तरीके से हमने सारी अदरक को ग्रेट कर लिया है। अब हम एक बोल लेंगे और उसमें एक स्ट्रेनर की हेल्प से जो हमने अदरक ग्रेट की है उसका सारा जूस स्पून से प्रेस करके निकाल लेंगे। इस तरीके से कम 2 से 3 चम्मच अदरक का जूस हमारा निकल जाता है। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसमें हम ऐड करेंगे वो है 1 नींबू का जूस। नींबू में विटामिन सी होता है, ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और बीमारियों से लड़ने की आपको ताकत देता है। और ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में जो आपके इन्फेक्शन है उसको कम करता है। साथ ही एंटी बैक्टीरियल होता है और एंटीवायरल इसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये नज़ला, सर्दी, ज़ुकाम में आपको बहुत ज़्यादा राहत पहुंचाता है। अब ये अदरक और नींबू का जूस जो हमने इस बोल में रेडी किया है, इसको हम एक साइड में रख देंगे और अब हम एक बड़ा बोल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे जो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है शहद। मैंने यहाँ पे 100 ग्राम शहद लिया है, इसको मैं इस बोल में ट्रांसफ़र कर दूँगी। शहद में एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये आपके दुखते गले को राहत पहुँचाती हैं, उसके कफ़ को दूर करती हैं। साथ ही इसमें बहुत से न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो सर्दी ज़ुकाम की वजह से आपकी बॉडी में बहुत वीकनेस होने लगती है, उस पर बदन दर्द होने लगता है, ये उसमें आपको राहत पहुँचाता है। साथ ही रात में जब सोते हुए जब हमें बहुत खांसी उठने लगती है तो ये शहद जो है उसमें भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा। अब जो हमने अदरक और नींबू का जूस रेडी किया था उसको हम इस शहद में ऐड कर देंगे। अब हम इन तीनों ही इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आपको सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, कफ, बलगम से राहत पहुंचाने वाली एक बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब मैं आपको इसको लेने का तरीका बता देती हूँ। आपको इसे दिन में 3 बार लेना है। एक बार सुबह नहार मुँह यानी सो के उठने के फ़ौरन बाद, और उसके बाद आप 15-20 मिनट बाद ही कुछ खाए पिएँ। सेकेंड, आपको इसे दोपहर खाने के बाद 1 चम्मच लेना है और रात में सोने से पहले आपको इसे 1 चम्मच लेना है। अगर छोटे बच्चों में कफ़ की परेशानी हो रही है या उनका खांसी हो रही है तो आप उनको भी ये रेमेडी दे सकते हैं। उसके लिए आपको या तो आधा चम्मच दें या फिर ये इस तरीके का एक छोटा चम्मच अगर आपके पास हो तो उनको भी ठीक इसी तरह दिन में 3 बार ये रेमेडी आप दें। अब मैं अपनी इस होम रेमेडी को एक एयर टाइट जार में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। इस तरीके से बनाई गई रेमेडी आप 3 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। इसको आप फ्रिज में बिल्कुल भी ना रखें और बस इस तरीके से आप इसे एक जार में रख के आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। अभी मुझे और मेरे बच्चों को कफ़ हो रहा था तो इसके लिए मैंने ये होम रेमेडी बनाई थी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ। मुझे इस रेमेडी पे बहुत ज़्यादा एतमाद है। आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें और आपको कैसी लगी इसे मेरे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, प्लीज़ मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए। हो सकता है आपके ज़रिए किसी और को भी फ़ायदा हो जाए, कि शेयरिंग की केयरिंग है। थैंक यू। हैव अ नाइस डे।